हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम करने वाले हैं हेयर ड्रायर का अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने ऑनलाइन अमेजोन से मंगाया है। करीब 500 रुपये का है। 2000 वाट। ये देखो, रेड कलर का है, दिखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इधर से खुल रहा है। ये निकला इसके साथ दो काफ़ी वजन है इसमें, अच्छा क्वालिटी का है। वाह, दिखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ये अमेज़ोन से ख़रीदा है, आप चाहे तो आप भी खरीद सकते हैं। 500 रुपये का है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी मैं इसको चला के देखता हूँ। काफ़ी अच्छा चल रहा है। तीन बटन दिए हैं, हाई करने का, नॉर्मल का। काफ़ी अच्छे से काम कर रही है। आज के लिए बस इतना। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।